आज हम आप लोगों को बताएंगे ये मिक्सर के जो जार होता है वो अगर जाम पड़ जाए तो इसको कैसे ठीक करेंगे इसके बारे में। तो पहले हम लोग क्या करना है, एक कपड़ा लेना है। कपड़े की सहायता से इधर का ब्लेड को पकड़ लेना है। ब्लेड पकड़ के और इसको दाहिने साइड पुश करना है। एक हो गया। ये वहाँ से बाहर की तरफ खींचना है। खींचने के बाद पता चलेगा कि यहाँ पर इसके बाद नीचे हम लगा हुआ है। साफ कर लेंगे। और इसको भी साफ कर लेंगे। इसको बंद करना है दोस्तों। और इसमें थोड़ा सा ग्रीस या मोबिल डालना है, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं। थोड़ा सा मोबिल या ग्रीस इसमें डालेंगे। ये वाली जो स्टड है इसको साफ करने के लिए इसमें अगर जंग लगा हुआ हो तो हमको फ्रेश कागज की जरूरत पड़ेगी। ये फ्रेश कागज, इससे इसको साफ कर देंगे। ये लगा दीजिए। इसमें भी थोड़ा सा वायर लगा देंगे। मोबिल में या ग्रीस हो दोनों चलेगा। पहले हम वहाँ सब लगाएंगे। उसके बाद इसको डालेंगे। ये वाशर लगाना है। ये लिया। और सबसे ऊपर में हमको लोहा वाला वाशर डालना है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। लोहा का वाशर नहीं डालेंगे ऊपर में तो सही से नोक नहीं करेगा। इसको राइट साइड नहीं घुमाना है, इसको लेफ्ट साइड घुमाना है। खोलने के लिए राइट साइड और कसने के लिए लेफ्ट साइड। तो मेरा मिक्सर जो है वो लेफ्ट साइड घूमता है। ये फंसा गया है। इसको एक कपड़ा लेंगे, कपड़े के सहारे से इसको पकड़ेंगे। जब ब्लेड को पकड़ना पड़ेगा, फिर इसको बाएं साइड की तरफ मूव करना है। ये ऑटोमेटिकली टाइट हो जाएंगे। ये मेरा जो जाम था जार वो लगभग सही हो चुका है। ठीक हो गया। बस सही तो काम है।
आगे जो नहीं बनता था बनने लग गया। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको अगर इससे फायदा मिलेगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।